प्रभात बच्चों, आज कक्षा 6 में पाठ पढ़ने वाले हैं 9, जिसका नाम है झूठ का अलार्म। झूठ बोलना मनुष्य की सबसे बुरी आदत है। हम सभी कभी ना कभी झूठ बोलते हैं, पर यह ठीक नहीं है। कुछ लोगों को बात बात पर इतना अधिक झूठ बोलते हैं कि आदत होती है कि वे बिना कारण ही झूठ बोलते रहते हैं। जब उनका झूठ पकड़ा जाता है तो वे बेहद शर्मिंदा होते हैं। विवेकानंद जी का कहना है, पहले हर अच्छी बात का मजाक बनता है, फिर विरोध होता है और फिर उसे स्वीकार कर लिया जाता है। एक साधारण सा कमरा, एक ओर एक खाट पड़ी है, दूसरी ओर 2-3 कुर्सियां और एक मेज है। दीवारों पर कुछ चित्र और कैलेंडर लगे हैं। एक चित्र संजू के पिताजी का भी है। संजू दरवाजे से आता है, उसके गले में बस्ता है। संजू, मम्मी मम्मी, बस्ता खाट पर पटकते हुए, उफ कितना थका हूँ, स्कूल जाना भी क्या मुसीबत है। मम्मी, क्या बात है संजू, इतना चिल्ला क्यों रही हो? भूख लगी है, मुझे दूध दो, अभी लाती हूँ। पहले यह बता, तूने आज स्कूल में क्या पढ़ा? वही जो रोज़ पढ़ता हूँ। स्कूल भी क्या चीज़ बनाई है किसी ने, रोज़ रोज़ जाना पड़ता है। यह नहीं कि एक ही दिन जो पढ़ाना है पढ़ा डालें सब। मम्मी, अच्छा एक ही दिन में तुम BA MA कर लेना चाहते हो, यानी सालों की पढ़ाई एक दिन में? वाह, जो थोड़ा सा एक दिन में पढ़ते हो पूछो तो वह भी तो आता कहाँ है तुम्हें। संजू, कौन कहता है कि नहीं आता? क्लास का मॉनिटर क्या यूं ही बना दिया गया है? मम्मी, देखो संजू, तुम झूठ ना बोला करो, बहुत बुरी आदत अपना ली है तुमने। क्लास में सबसे पीछे बिठाया जाता है तुम्हें और डींग मारते हो कि मॉनिटर हो। संजू, कौन कहता है कि मैं मॉनिटर नहीं? या किसने तुम्हारे कान भर दिए हैं? मम्मी, मेरे कान किसी ने नहीं भरे, मुझे हेडमास्टर साहब ने तुम्हारे बारे में पूरी रिपोर्ट भेजी है। संजू, अगर यही कुछ लिखा है तो सब गलत लिखा है हेडमास्टर साहब ने, मैं कल उनसे पूछूंगा। मम्मी, अरे हेडमास्टर साहब से पूछोगे? कितना झूठ बोलने लगे हो। संजू, मम्मी बस चुप करो तुम, ये आज की ही नई बात नहीं है, तुम बहुत दिनों से देख रही हो, तुम बात बात में झूठ बोलने लगे हो। मैंने तुम्हारे पिताजी को लिखा भी था तुम्हारी इस आदत के बारे में। मैंने उन्हें लिखा था कि या तो वह अमेरिका से वापस आ जाएं या कोई ऐसा उपाय करें कि तुम्हारी इस बुरी आदत में सुधार हो। तुम्हारी इस झूठ बोलने की आदत से मैं बहुत तंग आ चुकी हूँ। बैठो, मैं अभी तुम्हारे लिए दूध देती हूँ। आ जाओ, पहले मुंह हाथ धोकर आओ। दोनों भीतर जाते हैं। उसी समय बाहरी दरवाजे पर कोई ठक ठक करता है। मम्मी वापस आकर दरवाज़ा खोलने लगती हैं। कौन? आवाज़, पोस्टमैन। मम्मी बाहर जाती हैं, थोड़ी ही देर में हाथ में पकड़े हुए वापस आती हैं। मम्मी, अरे यह तो अमेरिका से पार्सल आया है, संजू के पिताजी ने भेजा है। अरे संजू, पार्सल खोलकर देखती हैं, एक घड़ी है, साथ में पत्र है। पत्र पढ़ते हुए, तुम्हारी चिट्ठी से यह जानकर बहुत दुख हुआ कि संजू बहुत झूठ बोलने लगा है। झूठ बोलने की आदत को सुधारने के लिए मैं एक घड़ी भेज रहा हूँ। इस घड़ी को संजू की छाती के बाईं ओर, ठीक जहाँ पर दिल होता है, वहाँ बांध दो। जब कोई बच्चा झूठ बोलता है और उसके दिल की धड़कन तेज होता आती है तो यह तुरंत घड़ी का अलार्म बज उठता है। चिट्ठी समाप्त करके, संजू इधर देखो, तुम्हारे पिताजी ने क्या भेजा है तुम्हारे लिए। कितनी अजीब चीज़ है, कभी देखी ना सुनी ऐसी चीज़। संजू, क्या भेजा है मम्मी, दिखाओ तो। मम्मी, यह देखो, यह घड़ी, इस घड़ी को छाती पर बांधना पड़ेगा तुम्हें, इससे झूठ बोलने की आदत छूट जाएगी। तुम क्या कह रही हो मम्मी? ठीक कह रही हो, उतारो कमीज। उसकी कमीज उतारते हुए, अभी सब समझ में आ जाएगा। घड़ी उसकी छाती पर बांधने लगती है, यहाँ, हाँ, ठीक दिल के ऊपर। संजू, आखिर क्या होता है इस घड़ी से? मम्मी, जब भी तुम झूठ बोलोगे जोर से घड़ी का अलार्म बज उठेगा। संजू कमीज पहनते हुए रुक जाता है। मम्मी, हाँ, पर मैं तो कभी झूठ नहीं बोलता मम्मी, अलार्म बज उठता है। घबराकर, अरे मम्मी बंद करो यह अलार्म। मम्मी, पहले मानो कि तुमने झूठ कहा। संजू, मैं मम्मी सच कहता हूँ कि मैंने कभी झूठ नहीं बोला, अलार्म बजता जा रहा है। तुम सच बोलते हो तो अलार्म बजता ही क्यों?
संजू, मैं अभी उतार कर फेंकता हूँ इस घड़ी को। मम्मी, फेंकोगे तो मैं तुम्हारे पिताजी को लिख दूँगी। अच्छा, मैं झूठ बोलता रहा हूँ। अलार्म बजना बंद हो जाता है। कैसी मुसीबत बांधी है मेरे, अब तो बात करना ही मुश्किल हो जाएगा। पर क्या पता किस बात पर अलार्म बज उठे। आखिर पिताजी को यह क्या सूझी। बाहर से लड़कों की आवाज़ आती है, संजू संजू। दरवाजे के पास, अरे तुम आओ, क्या बात है संजू, आज तुम खेलने नहीं आए? हम लोग तो बहुत देर तक वहाँ खेलते रहे। संजू, अरे मैं आने ही वाला था। नहीं नहीं, ठहरो, मुझे सोचकर बात करने दो, मैं तो बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ। क्यों, मुसीबत वाली क्या बात है? छिपाते हो। अरे कुछ नहीं यार, मैं तो यूं ही बात कर रहा था, भला मुझ पर क्या मुसीबत आ जाएगी? मुझ पर तो कभी कोई मुसीबत नहीं आती। अलार्म बजता है। जल्दी से छाती पर हाथ रखकर, अरे हाँ हाँ, वही मुसीबत तो है, बहुत बड़ी मुसीबत। अलार्म बजना बंद हो जाता है। सब आश्चर्य में रहते, भाई ये घड़ी का अलार्म कहाँ से बज उठा? मुझे तो ऐसा लगा जैसे संजू के मुंह से अलार्म की आवाज़ आ रही थी। मैं तो समझा मेरी ही कुर्सी के नीचे अलार्म बज रहा, बोल उठा, यार अब तुम हमसे घड़ियाँ भी छिपा कर रखने लगे। मैं क्या जानूँ, तुरंत बोलता है, नहीं नहीं मुझे पता है घड़ी का, पर मैं बताऊँगा नहीं। सुनील, क्यों नहीं बताओगे? बस नहीं बताऊँगा, मम्मी ने एक खास जगह पर घड़ी को छिपा रखा है। लेकिन कहाँ? मैं तुम्हारे किसी सवाल का जवाब नहीं दे सकता, तुम्हें बताना पड़ेगा। रुआंसा होकर, अब मैं तुम्हें कैसे समझाऊं, मेरी कुछ समझ में नहीं आता। मैं अभी मम्मी से जाकर कहता हूँ। निर्मला भीतर आते हुए, संजू संजू, मैं आवाज़ें देकर थक गई और तुम सुनकर भी चुप हो। संजू गुस्से में, निर्मला इस समय उसे तंग मत करो, गुस्से में होगा तो मेरा क्या कर लेगा? जरा चलो तो, मेरे पिताजी बुला रहे हैं, मैंने तुम्हारी शिकायत की है उनसे। मम्मी भीतर से आती हैं। क्या हुआ निर्मला? कल शाम संजू ने मुझे धक्का मारा था आंटी। मैंने इसे नहीं धक्का दिया था मम्मी, अलार्म बजने लगा, धक्का दिया था? हाँ दिया था। मम्मी अलार्म हंसती है, अलार्म बंद होता है। संजू अपना मुंह छुपा लेता है। सभी मूड से खड़े हैं। निर्मला, यह अलार्म कहाँ से बजा आंटी? संजू, इन्हें मत बताना मम्मी, इन्हें मत बताना। संजू, जब तक इन सबको तुम्हारी घड़ी के संबंध में पता नहीं चल जाएगा, तुम्हारी झूठ बोलने की आदत कैसे छूटेगी? तुम खुद ही क्यों नहीं बता देते कि अलार्म देने वाली घड़ी तुम्हारी छाती पर बंधी है? संजू, मेरी छाती पर कहाँ बंधी हुई है? अलार्म बजने लगता है। संजू घबराकर छाती पर हाथ रख दो, अरे हाँ हाँ, बंधी है घड़ी मेरी छाती पर बंधी है। अलार्म बंद हो जाता है। संजू रोते हुए, मम्मी मम्मी ये घड़ी उतार लो, मैं अब झूठ नहीं बोलूँगा। झूठ तो नहीं कह रहे हो? झूठ कहता तो अलार्म ना बजता। सब हंसते हैं और मम्मी संजू को गले लगा लेती हैं।